अब हम डिस्कस करेंगे पोजेसिव नाउन्स को। पोजेसिव नाउन्स क्या है? A possessive noun shows ownership, possession or close relationship। जब भी हम मलकियत की बात करते हैं, जब भी हम ये बताना चाहते हैं कि एक चीज है वो किसी शख्स से बिलोंग करती है, वो शख्स उसका मालिक है, उसकी मलकियत उस शख्स के पास है, तो सिंपली हम पोजेसिव नाउन का इस्तेमाल करते हैं इस पर्पस के लिए। पोजेसिव नाउन आंसर्स द क्वेश्चन हुज। जब भी आपको ये पता करना हो कि पोजेसिव नाउन इस जुमले में, किसी भी जुमले में क्या पोजेसिव नाउन का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ, तो आप एक क्वेश्चन पूछेंगे whose, like for example whose is this, whose car is this, whose pen is this, whose book is this। तो आपको पता चल जाएगा सिंपली कि आया यहाँ पे पोजेसिव नाउन का इस्तेमाल हुआ है या नहीं है। ठीक है, चलिए डिस्कस करते हैं अपने पॉइंट नंबर 1 को। पॉइंट नंबर 1 है सिंगुलर नाउन्स। याद रखिए, जब भी आप किसी एक नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं और बता रहे हैं कि XYZ चीज़ इस शख्स से ताल्लुक़ रखती है, इस शख्स की है, तो आप सिंपली उस नाम के साथ अपॉस्ट्रफी और एस का इस्तेमाल करके उसे जाहिर करेंगे। अपॉस्ट्रफी एस का इस्तेमाल किसी भी नाउन के साथ ये जाहिर करता है कि कौन सी चीज़ किस शख्स की है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि अपॉस्ट्रफी एस का मतलब क्या है। उर्दू या हिंदी में जब हम कहते हैं का, की, के, फॉर एग्जाम्पल अली का, सारा की, और सारा और अली के, तो ये जो का, की, के लफ्ज़ हैं, जब भी ऑनरशिप, मलकियत जाहिर करने के लिए हम हिंदी या उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, तो उसको हम इंग्लिश में अपॉस्ट्रफी एस के साथ इस्तेमाल करते हैं किसी भी नाम के साथ, जैसे साराज, अलीज। ठीक है, लाइक इन दिस केस अलीज बुक, द बॉयज बैग एंड माई फादर्स कार। तो यहाँ पे एक चीज़ नोट करेंगे आप, जब भी हमने अपॉस्ट्रफी का इस्तेमाल किया है, हमने नाम के साथ किया है। ठीक है, हमने नाउन के साथ किया है। अब याद रखें, वो नाउन प्रॉपर भी हो सकता है, कॉमन भी हो सकता है। प्रॉपर इन दिस केस अलीज बुक, एंड कॉमन इन दिस केस द बॉयज बैग, एंड कॉमन ऑल्सो इन दिस केस लाइक माई फादर्स कार। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सिंगुलर नाउन्स एंडिंग इन एस। कोई भी ऐसा नाउन जो ऑलरेडी, जो अपने आप में एस पे ख़त्म होता है, जिसका खात्मा, जिसकी एंडिंग एस पे होती है और वो सिंगुलर है, जैसे कि जेम्स और अनस। तो ये ऐसे दो नाउन्स हैं जो एस पे ख़त्म होते हैं। यहाँ पे एडिशनल एस हमने इस्तेमाल नहीं किया, ये दो नाउन्स अपने आप में एस रखते हैं। ठीक है, ये एस उनका पार्ट है। तो हम फिर क्या करेंगे, तब भी हमने अपॉस्ट्रफी और एस का इस्तेमाल करना है, जैसे जेम्स बुक, अनसिस कार। तो यहाँ पे हमने डबल हिसिंग साउंड अटर करना है, एक नाम वाला, एक एस अपने उस नाम का है, और एक एस हमने एडिशनल लगाया है अपॉस्ट्रफी के साथ, जो कि पोजेशन शो करता है। ठीक है, थर्ड पॉइंट, अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्लूरल नाउन्स अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं और वो एस पे एंड होते हैं, याद रखिए, अब प्लूरल नाउन्स वो नाउन्स होते हैं जिनके साथ एस हमने प्लूरल बनाने के लिए खुद से इस्तेमाल किया। तो वर्ड होता है स्टूडेंट, तो उसको प्लूरल बनाने के लिए हमने स्टूडेंट्स कहा है, तो इसलिए ये एक एडिशनल एस हमने खुद से लगाया है प्लूरल बनाने के लिए। तो इस केस में रिटन फॉर्मेट में, जो लैंग्वेज का, इंग्लिश लैंग्वेज का जो रिटन फॉर्मेट है, उसमें जब आप पोजेसिव केस को जाहिर करते हैं, पोजेसिव नाउन को जाहिर करते हैं, तो आप सिर्फ अपॉस्ट्रफी लगाएंगे। यहाँ पे एस का, अपॉस्ट्रफी के बाद के एस का जो यूजेज है वो ऑमिट हो जाता है। ठीक है, उसे हम छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, स्टूडेंट्स बैग्स, टीचर्स रूम। तो यहाँ पे देखिए, टीचर्स रूम एक रूम है जो टीचर्स के लिए मुख्तस है, सिर्फ टीचर्स के लिए है, और हमने सिर्फ उसको एक अपॉस्ट्रफी लगा के जाहिर किया पोजेशन को। ठीक है, अगले पॉइंट की तरफ जाते हैं, जो कि है इर्रेगुलर प्लूरल्स नॉट एंडिंग इन एस। नाउन की दो किस्में होती हैं, एक रेगुलर नाउन्स और एक इर्रेगुलर नाउन्स। रेगुलर नाउन्स वो होते हैं जिनको हम एस, ई एस या आई ई एस लगा के प्लूरल में कन्वर्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जैसे कि बुक, बुक्स, एस लगाया हमने, वॉच, वॉचेज, ई एस का इस्तेमाल हुआ। लेकिन कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिन्हें इर्रेगुलर नाउन्स कहा जाता है। वो नाउन्स ऐसे नाउन्स होते हैं कि जिनका सिंगुलर अलग वर्ड होता है और प्लूरल अलग वर्ड होता है। अलग से मुराद के वर्ड का चेंज यहाँ पे जाहिर किया जाता है, एस, ई एस और आई ई एस का इजाफा नहीं किया जाता। जैसे कि चाइल्ड को चेंज किया हमने इनटू चिल्ड्रन, प्लूरल बनाया,
मैन को हमने चेंज किया इनटू मेन। देखिए ये अलग अलग वर्ड्स हैं। अगर ऐसे प्लूरल इरेगुलर प्लूरल्स आपके सामने आते हैं तो उनके साथ आपने प्लूरल का वर्ड बोलने के साथ अपॉस्ट्रोफी और एस लगाना लाजमी है आपको, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल चिल्ड्रंस टॉयज, ऐसे खिलौने जो बच्चों के, तो चिल्ड्रन और फिर अपॉस्ट्रोफी एस, चिल्ड्रंस टॉयज, बच्चों के खिलौने, तो यहाँ पे के का वर्ड वो ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे मेन, मेन मतलब मर्द, बहुत सारे मर्द, लोग, ठीक है, आदमी। तो यहाँ पे मेन्स शूज, मर्दों के शूज, ठीक है। विमेन, विमेन का मतलब है औरतें, तो औरतों के का की का लफ्ज इस्तेमाल करें तो आप बोलेंगे विमेन्स क्लोथ्स, ठीक है। अगर एक मर्द या एक औरत का है तो आप बोलेंगे मैन्स और वुमेन्स, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगेन याद रखिए हम पोजेसिव नाउन्स का इस्तेमाल सिर्फ ह्यूमन बीइंग्स, लोगों के लिए, पीपल, और एनिमल्स के साथ करते हैं, जैसे कि साराज कैट, द डॉग्स टेल, माय ब्रदर्स फोन। लेकिन अगर आपको पोजेसिव नाउन्स का इस्तेमाल नॉन लिविंग थिंग्स के साथ करना पड़ जाए तो उसमें हमारे पास 3 चीज़ें हैं जो हमने कंसिडर करनी है। अगर हमारे पास टाइम है, हम टाइम की बात कर रहे हैं, तो पोजेसिव नाउन का अपॉस्ट्रोफी और एस का इस्तेमाल किया जा सकता है, अदरवाइज नो। डिस्टेंस है उसके साथ आप कर सकते हैं, और वैल्यू, अगर हम प्राइसिंग की बात कर रहे हैं, किसी चीज़ की वर्थ जाहिर कर रहे हैं, तो इन 3 चीज़ों के साथ भी पोजेसिव नाउन का इस्तेमाल किया जा सकता है, उसके अलावा नहीं, याद रखिए। फॉर एग्जांपल टाइम है तो हम कह सकते हैं टुडेज न्यूज़, जैसे आज की खबर या खबरें। और डिस्टेंस, अ माइल्स वॉक, 1 मील का सफ़र। और फिर 10 रुपीज़ वर्थ, कोई चीज़ है जिसकी कीमत 10 रुपये के लगभग है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे इस पॉइंट में आप एक चीज़ नोट कीजिएगा कि हम इस पॉइंट को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये ऐसा क्यों है। यहाँ पे हमने 10 रुपीज़, तो रुपीज़ मतलब प्लूरैलिटी को डिस्कस किया है पैसों के, और सिर्फ हमने अपॉस्ट्रोफी लगा के उसका पोजेसिव केस डिस्कस किया है। क्यों? हमारे पास पोजेसिव नाउन के 2 और पॉइंट्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे। उसमें एक है डबल पोजेसिव। अब डबल पोजेसिव क्या है? अगर तो हम ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको कंसिडर कर रहे हैं, जो कि है एन आर्टिकल का इस्तेमाल होगा, फिर नाउन, फिर ऑफ, और फिर पोजेसिव नाउन मीन्स अपॉस्ट्रोफी एस का नाम के साथ। तो अगर इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमारा सेंटेंस या फ्रेज कुछ इस तरह से होगा, अ फ्रेंड ऑफ अलीज। यहाँ पे अगर हमने अपॉस्ट्रोफी एस नहीं लगाया तो हमारा सेंटेंस इनकरेक्ट होगा। इसी तरह अ पिक्चर ऑफ माई फादर्स, अगर आपने कहा कि अ पिक्चर ऑफ माई फादर, अपॉस्ट्रोफी एस नहीं लगाया फादर के साथ, तो आपका सेंटेंस इनकरेक्ट है। सो मेक श्योर आप अपॉस्ट्रोफी लगाना ना भूलें इफ़ कि अगर आप इस फॉर्मूला पे काम कर रहे हैं। उसके बाद जो हमारे पास पॉइंट है उसे हम कहते हैं जॉइंट या सेपरेट पोजेशन। अब जॉइंट या सेपरेट पोजेशन क्या होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है पोजेसिव नाउन का, लास्ट बट नॉट द लीस्ट। इसमें याद रखिए कि अगर हम एक चीज की बात कर रहे हैं जो 2 लोग शेयर कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल कार है या जैकेट है, एक जैकेट है, 2 लोग शेयर कर रहे हैं, तो हम उन दोनों लोगों का नाम लेंगे, लेकिन हम जो अपॉस्ट्रोफी एस है वो लास्ट नेम के साथ लगाएंगे। सिंपली अगर मैं इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करूं तो वो कुछ इस तरह से होगा। देखिए, अगर एक चीज़ शेयर हो रही है 2 लोगों में, तो मैं कहूँगा अली एंड अहमद्स, तो अपॉस्ट्रोफी एस कहाँ आया? दूसरे नाम के साथ आया, यहां इस नाम के साथ आया। यहां पे अली के नाम के साथ कोई अपॉस्ट्रोफी एस नहीं है। क्यों? उसका रीजन है कि ये दोनों एक ही चीज शेयर कर रहे हैं। यहां पे है अली एंड अहमद्स स्कूल, तो दोनों एक ही स्कूल जाते हैं, इसीलिए अली एंड अहमद्स स्कूल होगा, अलीज एंड अहमद्स स्कूल नहीं होगा। वो फिर हमारा सेकंड पॉइंट है। तो अगर हम बात करें शेयर्ड पोजेशन की, याद रखिए 2 लोग हैं और हम ये जाहिर करना चाह रहे हैं कि दोनों की मलकियत में 2 अलग अलग चीज़ें हैं, तो फिर हम दोनों के साथ, दोनों के नाम के साथ अपॉस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि इस केस में है अलीज एंड अहमद्स बुक्स, तो यहाँ पे अली की अपनी किताबें हैं, अहमद की अपनी किताबें हैं, तो ईच वन हैज़ हिज ओन बुक्स, सो डिफरेंट थिंग्स हैं, ठीक है। अलीज एंड अहमद्स बुक्स, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं
अपॉस्ट्रफी एस इसके साथ भी आया है, इस नाम के साथ भी, और इस नाम के साथ भी आया है। द बैग ऑफ अली, अगर आप इस तरह का कोई जुमला बोलते हैं तो दिस इज डेफिनेटली अ मिस्टेक। उसका सही फॉर्म क्या होगा? अलीज बैग। सो द बैग ऑफ अली नहीं आ सकता। वो ये वाला डबल पोजेशन का केस है, इसमें ऑफ आपने लगाया हुआ है, तो अगर आप इसको द बैग ऑफ अली कहते हैं गलत है, आप इसको ये कर सकते हैं द बैग ऑफ अलीज कर सकते हैं, या सिंपल मेथड के थ्रू आप इसको अलीज बैग कह सकते हैं। दूसरी मिस्टेक जो स्टूडेंट्स करते हैं वो सिंपली कहते हैं द चिल्ड्रंस टॉयज। अब बोलने में तो ये ऑल राइट है, ठीक है, बोलने में तो आपसे कोई अपॉस्ट्रफी का नहीं पूछेगा कि आया आपने अपॉस्ट्रफी इस्तेमाल की है या नहीं की, लेकिन अगर आप रिटन में इसको इस तरह से लिखते हैं विदाउट अपॉस्ट्रफी, एस को चिल्ड्रन के साथ लिखते हैं, तो वो चिल्ड्रन को आपने प्लूरल कर दिया। मतलब एक चीज़ ऑलरेडी प्लूरल है, आपने उसको दोबारा से प्लूरल कर दिया। डबल प्लूरल होता नहीं है इंग्लिश ग्रामर में, ठीक है, तो आपने यहाँ पे मिस्टेक कर दी, द चिल्ड्रंस टॉयज। तो रिटन फॉर्म में आपने इसको करना है द चिल्ड्रंस टॉयज। इसी तरह अगर हम यहाँ पे देखें द स्टूडेंट्स रूम, अब यहाँ पे देखें स्टूडेंट हमने इसको सिंगुलर रखा है। अगर हम कहें द स्टूडेंट रूम तो एक रूम किसी एक स्टूडेंट का नहीं हो सकता, ठीक है। यहाँ पे हम ब्रॉडली जनरली डिस्कस कर रहे हैं कि ये स्टूडेंट्स का कमरा है, मींस वो एक तो ना हुए फिर ज़्यादा हुए, तो यहाँ पे हमने एक मिस्टेक कर दी है। रिटन में जो है ना ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ी मिस्टेक है। द स्टूडेंट्स रूम को आप इस तरह से लिखेंगे तो फिर जाके ये ठीक होगा। द स्टूडेंट्स, यहाँ पे स्टूडेंट्स को हमने प्लूरल करना है और फिर अब सिर्फ अपॉस्ट्रफी लगानी है, देन देयर इज नो एस एंड देन रूम, द स्टूडेंट्स रूम।